क्या आपको रील्स देखते समय या वैसे भी कानों में आवाज़ आती है सह सह घेंगे की? इसको टिनाइटस कहते हैं और ये आजकल युवाओं में समस्या बढ़ती जा रही है क्योंकि हम लोग ज़्यादा मोबाइल सुनते हैं, ज़्यादा लाउड सुनते हैं। अगर आपको इस समस्या ऐसी कोई समस्या आ रही है तो आप ज़रूर संपर्क करें नीचे लिखे हुए नंबर पे। श्री अश्विनी सक्सेना हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट बुक कराएं और अप्लाई करें इसमें 60-60 का रूल। 60 मिनट से ज़्यादा ना सुने और 60% से ज़्यादा आवाज़ तेज ना करें, ऊंची ना करें। ये रूल फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। और आपको अगर इस तरह की कोई समस्या है तो आप तुरंत संपर्क करें श्री अश्विनी सक्सेना हॉस्पिटल पे नीचे लिखे हुए नंबर पर।